नमस्कार साथियों के फैक्ट में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। सभी सनातनी और राष्ट्रवादी भाई बहनों से अपील रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की तरह हर राज्य मुख्यमंत्री क्यों चाहता है? जो भी व्यक्ति लॉ एंड ऑर्डर से प्यार करता है, जो भी व्यक्ति चाहता है कि शांति स्थापित रहे, वह चाहता है कि योगी जी जैसा मुख्यमंत्री हो। फिर से एक बार एक्शन मोड में है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, और उनके एक्शन से जो मौलाना गैंग है उसमें दहशत पैदा हो गई। कई सारी चीजें चल रही हैं देश के अंदर, धर्म परिवर्तन की चीजें, फंसाने की चीजें, टीसीएस का कांड, दुनिया भर की चीजें चल रही हैं, आप देख रहे हैं देश के अंदर। लेकिन कोई भी व्यक्ति बोलने वाला नहीं है। पूरा वामपंथी गिरोह जो है इस देश का, वो चुप है। पूरा बुद्धिजीवी इस देश का जो है वो चुप है। तब जरूरत पड़ती है योगी आदित्यनाथ जैसे मुख्यमंत्री की। क्या कर रहे हैं इस समय उसके बारे में तो मैं बताऊंगा ही बताऊंगा। संभल में फिर से बुलडोजर जब गरजा तो बहुत सारे लोगों ने सवाल उठाना शुरू किया, अरे तो सुप्रीम कोर्ट से बैन था और ऐसे हाई कोर्ट से। ना भैया, हर महीने अवैध निर्माण पर उत्तर प्रदेश में लगातार बुलडोजर चल रहा है। बुलडोजर रुका नहीं एक भी दिन, रोज चलता है। और हजारों एकड़ जमीन, सरकारी जमीन इस प्रदेश में खाली कराई गई है। वो जमीन क्या योगी आदित्यनाथ अपने साथ लेकर के जाएंगे? नहीं, इस प्रदेश की जनता के लिए ही वो जमीन काम आने वाली है। लेकिन हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, वामपंथी, बड़े बड़े वकील, सारा गिरोह योगी आदित्यनाथ जी के पीछे इसलिए पड़ा रहा कि किसी तरीके से इनको न्यूट्रलाइज कर दिया जाए, इनकी जो छवि है उसको खत्म कर दिया जाए। उसी कड़ी में नोएडा में भी प्रयास किया गया। 400 लोगों को पुलिस ने उठा लिया है, और जो अर्बन नक्सल थे उनका इलाज तगड़े से चल रहा है। तो एक तो बुलडोजर एक्शन जो संभल पे हुआ है, स्पेशल उस पर हम लोग बात करेंगे कोर्ट के आदेश। अच्छा, एक बात और मजेदार बता दूं, बहुत सारे लोगों को लगता होगा कि योगी आदित्यनाथ जी ऐसे ही कार्रवाई कर देते हैं। नहीं नहीं, प्रॉपर जो गाइडलाइन है, जो संविधान है, जो नियम है, जो कानून है, उसका पालन करते हुए करते हैं। इसीलिए जब मामला हाई कोर्ट में जाता है या मामला सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो योगी आदित्यनाथ जी वहां भी जीत जाते हैं। तो आइए देखते हैं। संभल जानते ही हैं, भगवान कल्कि का अवतार होना है, कितना पॉपुलर है वहां पे, कब से क्या क्या चीजें चल रही हैं। संभल में पल भर में जमींदोज हो गई। 35 फीट ऊंची मीनार, डीएम एसपी के सामने, मस्जिद पर भी चला बुलडोजर। किसके सामने चला दोस्तों? डीएम और एसपी के सामने। आप लोगों को एक छोटी सी क्लिप दिखाते हैं, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आप बताइए ये किसका काम है? ये जितना सरकारी जमीन पे इमाम बाड़ा टाइप की चीजें या ईदगाह, मजार, मस्जिद जो भी है ना, ये पूरा गैंग है एक, और वो गैंग ही ये काम करता है। उसको लगा कि यार ठीक है सरकारी है बना लो, अच्छा ठीक है ऐसी जमीन है बना लो, अरे खेलकूद का ग्राउंड है बना लो। और इसको बढ़ावा किसने दिया? बसपा की सरकार में भी बढ़ावा मिला। और जब अखिलेश यादव की सरकार उत्तर प्रदेश में रही या मुलायम सिंह यादव की सरकार उत्तर प्रदेश में रही, तब तो अति हो गई थी। इतनी अति हो गई थी कि पूछिए मत। ये निर्माण कोई ऐसा नहीं है कि अभी 5 साल में बन गया है ना, 10 साल, 12 साल, 15 साल, 20 साल, 30 साल, 35 साल। और ये गैंग इतना तगड़ा था कि इनके सामने कोई बोलता भी नहीं था। ये समझ लीजिएगा आप। फिर से आते हैं उसी मुद्दे पर, वीडियो पूरा देखिएगा, रोचक खबर है। सीएम योगी के निर्देश पर संभल में लैंड बैंक में वृद्धि, 6 महीने में 125 हेक्टेयर सरकारी जमीन कब्जा मुक्त हुई। कितनी? 125 हेक्टेयर मात्र 6 महीने में संभल के अंदर कब्जा मुक्त हुई है सरकारी जमीन। मतलब जो बंदर बांट मची इस देश में, जो बंदर बांट मची इस देश में सरकारी जमीनों की,
कि जो दबंग रहा वो कब्जा कर लो, बना लो। अच्छा हिम्मत देखिए, सरकारी जमीनों के ऊपर इतना बड़ा बड़ा निर्माण, करोड़ों करोड़ रुपया लगा के निर्माण हो गए, किसके साथ पे हुए? कौन सा लॉ एंड ऑर्डर था? क्या कर रहे थे सरकारी कर्मचारी? क्यों नहीं पहले एक्शन हुआ? इस पर कोई बात नहीं पूछता है। बहुत लोग बोला, अरे ना ना ना, बड़ा गरीब आदमी को हटा दिया। गरीब आदमी, गरीब आदमी हो और उसके बाद सरकारी जमीन पर कब्जा भी कर रहे हो और बड़ी बड़ी बिल्डिंग भी बना रहे हो, गरीब भी हो, तो ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के शासन में नहीं चलता है। वाराणसी में भी चल रहा है बुलडोजर, मेरठ में भी चल रहा है बुलडोजर। मेरठ में हालांकि कोर्ट के आदेश से चला है, सुप्रीम कोर्ट के आदेश से चला। सुप्रीम कोर्ट में बहुत लंबे समय तक मुकदमा चला, व्यापारियों का था। लेकिन भेदभाव नहीं करते हैं योगी जी, ना, कतई नहीं भेदभाव करते हैं। हाँ, पहले जब शुरुआत हुई थी इसकी तो अपराधियों से हुई थी, लेकिन इतना पैंपिंग कर दिया गया, इतना पैम्पर कर दिया गया योगी आदित्यनाथ जी को, कोर्ट कोर्ट में घसीट घसीट करके उनकी सरकार को, कि उन्होंने कहा एक काम करो, जितनी जमीनें सबका सर्वे कर डालो और सबको नोटिस दे डालो, और जैसे जैसे मौका मिलता, जैसे जैसे बुलडोजर खाली होता, वैसे वैसे गिराना शुरू करो। ये प्रवृत्ति लोगों को छोड़नी पड़ेगी कि आप सरकारी जमीन पे कब्जा करेंगे और उसके बाद आप कहेंगे कि हम गरीब हैं। मतलब सराय खाना बना दिया भाई देश को, जिसका जहां मना है वहीं कब्जा कर लो और गरीबी का रोना रोने लगो। संभल में मस्जिद की 35 फीट ऊंची मीनार ढाई गई, बुलडोजर बाकी हिस्सों को तोड़ा, भीड़ इकट्ठा होने लगी थी कि कुछ कर दिया जाए, पत्थर उत्थर चला दिया जाए। उससे पहले ही पुलिस ने दौड़ा करके एकदम सही से तोड़ दिया है? अब पूरा मामला क्या था ये समझ लीजिए, समझेंगे तब समझ में आएगा कि क्या तमाशा है देश के अंदर। मुबारकपुर बंदगांव में करीब 30 साल पहले सरकारी जमीन पर अवैध कब्जा किया गया था। 15 साल पहले खेल मैदान पर 150 वर्ग मीटर में मस्जिद का निर्माण किया गया। उसके साथ ही 5 दुकानें और 8 मकान भी बना लिए गए। हैरानी की बात यह थी कि इसी जमीन पर 2 सरकारी प्राइमरी स्कूल भी बने हुए हैं। सरकारी जमीन पर अवैध कब्जे की शिकायत डीएम को मिली। उसके बाद तहसीलदार की जो कोर्ट जमीन की बैठती है, कोर्ट ने 28 मार्च को अवैध निर्माण हटाने का नोटिस जारी किया। उसी दिन जमीन की माप कराई गई। 30 मार्च से स्थानीय मजदूरों के जरिए निर्माण हटाने का काम शुरू हुआ। अच्छा योगी जी यही नहीं करते, एक काम और करते हैं कि जो अवैध निर्माण किया है ना, जब उसको हटाने में जो खर्चा आएगा वो वही भरेगा। भाई कितना बुलडोजर का तेल का पैसा देगी सरकार? अच्छा पहले जब नोटिस मिल गया, सारा कुछ हो गया, तो इनको कहा गया कि तुम लोग हटा लो। तो ये लोग बाद में हाथ खड़े कर दिए कि हम लोग कैसे हटाएं, इसको नहीं हटा पाएंगे, आप ही लोग कुछ कर लीजिए। इनको लगा कि सरकार को कह देंगे, सरकार नहीं हटाएगी। होता है दिमाग में फितूर होता है ना। डीएम एसपी एसपी सब पहुंचे, बुलडोजर 3-4 लेकर के कहे हटाओ, और सीधे हटा दिया गया। जिसमें एक 2022 बैच की टॉपर निधि पटेल जो एसडीएम है, उनका नाम बहुत चर्चा में है कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। 31 मार्च को मुस्लिम समुदाय के लोगों ने खुद ही मदरसा, गौसूल और 5 दुकानों को तोड़ दिया, लेकिन काम पूरा नहीं हो सका। मस्जिद कमेटी और ग्राम प्रधान पति हाजी मुनव्वर की मांग पर 5 अप्रैल को प्रशासन ने 2100 रुपए शुल्क लेकर के करीब 2 घंटे में मदरसा और दुकानों को ध्वस्त कर दिया। ग्रामीणों ने मस्जिद को खुद नहीं तोड़ा, प्रशासन ने इसे हटाने की मांग की थी और उसके बाद उसको हटा दिया। कितना बढ़िया काम है, आप अंदाजा इसी से लगा लीजिए। मैंने बताया ना, वाराणसी, संभल, मेरठ सब जगह चल रहा है। लेकिन योगी जी काम भी बहुत सारा कर रहे हैं। आप जीडीपी में बढ़ोतरी अगर उत्तर प्रदेश में देखेंगे, उत्तर प्रदेश में सड़क का नेटवर्क देखेंगे, उत्तर प्रदेश में बिजली की स्थिति देखेंगे, बहुत कुछ सुधरा है इस 10 सालों में। और बहुत कुछ नहीं, बहुत ज्यादा सुधरा है। लॉ एंड ऑर्डर सिर्फ इसलिए नहीं आता है कि पुलिस डंडा लेकर के दौड़ती रहे। लॉ एंड ऑर्डर तब आता है जब उसके पालन करने के लिए मन में डर हो कि भाई साहब कुछ करेंगे तो उसके बाद पुलिस एक्शन हो जाएगा। सरकारी रिकॉर्ड कहता है कि 60,000 एकड़ से अधिक जमीनें खाली कराई गई उत्तर प्रदेश में। सरकारी की बात कर रहा हूं मैं। आप सोचिए
60,000 एकड़। कौन लोग कब्जा करके बैठे हुए थे भाई? क्यों कब्जा करके बैठे हुए थे? क्या कोई प्रदेश में पूछने वाला था इससे पहले? कभी नहीं, कोई नहीं पूछता था। ठीक है, कब्जा कर लिए, बता, वोट बैंक है, अपना वोट बैंक बचा रहना चाहिए, वोट बैंक कहीं नहीं गड़बड़ होना चाहिए। ये वोट बैंक की पॉलिटिक्स ने कितना खराब किया देश में माहौल। अब देखते हैं, कांवड़ यात्रा होती है, उस पर कोई गाइडलाइन जारी होगी, तुरंत सुप्रीम कोर्ट में 5 तो वकील खड़े हो जाएंगे, नहीं नहीं नहीं, ये तो ऐसे नहीं, सेकुलर देश है, सेकुलर देश है। सेकुलर होने का मतलब क्या था? खुला प्रमाण दे दिया गया था कि तुम लोग सरकारी जमीन कब्जा करो। सेकुलर होने का प्रमाण हो गया था उत्तर प्रदेश में। ये स्थिति। और अखिलेश यादव ने बहुत तांडव किया इस पे, यह हो जाएगा, वो कर देंगे, ऐसे कर देंगे, वैसे कर देंगे, दिस कर देंगे, दैट कर देंगे। कुछ नहीं करेंगे आप। अब जनता जागरूक हो गई है और सत्ता में आने का जो ख्वाब देख रहे हैं ना, सत्ता में आने नहीं देगी जनता, ये आप जान लीजिए। यही नहीं, मैं आपको एक घटना बताता हूं। मेरठ के एक मुसलमान की जमीन मुसलमान ने ही पिछले 35 साल से कब्जा करके रखा था। कम से कम 8-10 करोड़ की जमीन थी। उसने एप्लीकेशन दी कि साहब ऐसी ऐसी बात है। तहसीलदार कोर्ट बैठी, उन्होंने कागज निकलवाए, नापी करवा दी और उसकी जमीन से अवैध कब्जा हटवा दिया। प्राइवेट जमीन थी और मुसलमान ने ही कब्जा कर रखा था क्योंकि वो दबंग था। तो सिर्फ कहानी यहीं तक नहीं है, बहुत लंबी कहानी है उत्तर प्रदेश में। और सोचिए कि इतने दिन से कचरा साफ कर रहे हैं, फिर भी अभी पूरी तरीके से कचरा साफ नहीं हुआ। तो आप सोचिए कितना कचरा मचा रखा था पूर्ववर्ती सरकारों ने उत्तर प्रदेश के अंदर। तो ये थी दोस्तों खबर। होप एनालिसिस कंटेंट फैक्ट आप लोगों को पसंद आया हो। आप लोगों से आग्रह रहेगा कि वीडियो को लाइक करिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा। अगर आप डोनेट करना चाहते हैं, कंट्रीब्यूट करना चाहते हो, तो फोन पे और पेटीएम का नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है। आप सभी जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।